गुड मॉर्निंग। ब्रेकफास्ट के लिए आ गए हैं। इसके बाद हमें वेपन ड्रॉ करके रेंज पे जाना है। वेपन्स क्लीन करने के बाद मेरी हालत ख़राब हो गई थी। हाथों की हालत ख़राब हो गई थी। फ़ौरन शावर लेके फिर हमारा नाइट टाइम का खाना होगा और फिर उधर लाइटनिंग हो रही है। इट लुक्स सो कूल। बस उस एक जगह पे लाइटनिंग हो रही है। It's so nice outside, but also like it's weird to have the door open. Anyway, you can look in. आज बहुत मुश्किल से कॉल किया है लेकिन मैं क्वालिफाइड होगी अपने वेपन पे। कल सुबह जल्दी उठना है हमें 5 बजे सुबह। तो आज जो है ऐसा पढ़ के मैं सो जाऊँगी। आज के लिए गुड नाइट।